हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बनाएंगे बेसन अस्टफ हरी मिर्च, जिसको हम बिना लहसुन प्याज के बनाएंगे और ये काफ़ी टेस्टी होती है, क्विक बन भी जाती है। इसको हम फ्रिज में स्टोर करके 3 से 4 दिन के लिए रख भी सकते हैं, क्योंकि हम इसे पानी का यूज़ नहीं करेंगे। एंड दोस्तों, मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक दिस वीडियो, सब्सक्राइब माई चैनल, सो दैट मेरी आपको सारी रेसिपी सबसे पहले मिले। चलिए शुरुआत करते हैं। एक पैन में 1 चम्मच तेल डालेंगे, गर्म करते हैं। जब तेल गर्म हो जाएगा, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा मस्टर्ड सीड्स, राई, फ्राई कर लेंगे इसको हल्का सा। अब मैं इसमें 1 कप बेसन मिला रही हूँ, इसको हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। जब बेसन हल्का सा रोस्ट हो जाएगा, जब इसकी जो एक रॉ स्मेल होती है जब वो चली जाएगी, तो मैं इसमें मसाला मिलाऊंगी। थोड़ी सी हल्दी, धनिया पाउडर मिला देते हैं, गरम मसाला, नमक, अमचूर पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, इसको फिर से मिला देंगे और थोड़ी देर इसको ऐसे ही रोस्ट करते रहेंगे। और ये हमारा मसाला रेडी है, गैस बंद कर लेंगे और इसको निकाल लेते हैं। ये हमने मसाला निकाल लिया, इसको ठंडा होने देते हैं। और तब तक जो हमारे पास ये मिर्च है, इनको हमने धुल लिया हुआ है, और हम चाहें तो इसका ये पीछे की डंडी है वो भी निकाल सकते हैं, अदरवाइज मैं इसको कट कर ले रही हूँ, और आप चाहें तो आप इसके बीज भी निकाल सकते हैं। तो ये सारी मिर्च हमने कट कर ली है और अंदर के इसके बीज निकाल लिए हुए हैं, और अब हमें स्टफ करना है। ये सारी मिर्च स्टफ हो चुकी है। एक पैन में तेल डालेंगे, मैं यहाँ पे 2 चम्मच तेल डाल रही हूँ, गरम करते हैं हल्का सा, और मैं इसमें 1-1 करके मिर्च रख दूंगी। और मैं इसके ऊपर थोड़ा सा नमक डाल दूंगी, ताकि जो ये मिर्च है उसकी स्किन नमक हो जाए। इसको कवर कर देंगे और लो फ्लेम में मैं इसको 4 से 5 मिनट के लिए पकाऊंगी। इसको हम देख लेते हैं, मिर्च को हल्का सा पलट देंगे ताकि ये हर साइड से पक जाए। इसको फिर कवर करके लो फ्लेम में लगभग 4 से 5 मिनट के लिए पकने देते हैं। इसको हम देख लेते हैं और ये मिर्च हमारी पक गई है, मैं इसको निकाल लूंगी। और ये हमारी बेसन स्टफ हरी मिर्च रेडी है, जिसको आप फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं 3 से 4 दिन के लिए। तो आप लोग ट्राई करिएगा और आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।